हेलो फ्रेंड, आज बात करेंगे अपन बच्चों की खांसी के जुकाम के बारे में। तो आप देख रहे हो एस्कोडेक्स एलएस जूनियर सिरप, जो कि बच्चों की खांसी जुकाम के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है, जो कि गिलेनमार्क द्वारा बनाया जा रहा है और इसी के द्वारा मार्केटिंग किया जा रहा है। जो कि आप देख सकते हो 106 रुपये का आपके लिए किसी भी मेडिकल स्टोर से आप परचेस कर सकते हो। एस्कोडेक्स एलएस जूनियर बहुत ही अच्छा शानदार रिजल्टेड सिरप है।